बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लास्ट टाइम हमने पढ़ा था किसी भी डिज़ीज़ की क्लिनिकल एवेलुएशन के 3 स्टेप्स हैं। फर्स्ट हिस्ट्री टेकिंग, सेकंड फिज़िकल एग्जामिनेशन, थर्ड समरी ऑफ द केस। लॉन्ग केस पास करने के लिए ज़रूरी है कि आपकी हिस्ट्री अच्छी होनी चाहिए। उसके लिए एक स्कीम बनाएं। ये हिस्ट्री टेकिंग का एक बेसिक लेआउट है जिसमें 5 चीज़ें हैं। इनको हमने डिटेल में पिछली वीडियो में डिस्कस किया था। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं प्रेजेंटिंग कंप्लेंट एंड हिस्ट्री ऑफ प्रेजेंटिंग इलनेस। फॉर एग्जांपल, आपके पास एक बच्चा आया है जिसकी कफ की कंप्लेंट है। ये हिस्ट्री ऑफ प्रेजेंटिंग इलनेस एग्जामिनर पे पहला इंप्रेशन डालती है। आज हम पढ़ते हैं कि कफ की हिस्ट्री कैसे लेनी है। किसी भी प्रेजेंटिंग कंप्लेंट की हिस्ट्री लेने के लिए ये 3 फार्मूले हैं: डी सोप, फैक एंड टी डबल ए। अगर हम इनको अप्लाई करेंगे तो इंशाल्लाह हिस्ट्री लेने में भी आसानी होगी और बाद में डिस्क्राइब करने में भी। डी सोप ड्यूरेशन अगर 2 हफ्ते से कम है तो एक्यूट है, अगर 2 हफ्ते से ज़्यादा है तो क्रोनिक है। एक्यूट कफ की काजेज़ एक्यूट टॉन्सिलाइटिस, फ्रिंजाइटिस एंड नमोनिया। क्रोनिक कफ की काजेज़ ब्रोंकियल एस्थमा एंड ब्रोंकिएक्टेसिस। उसके बाद आपने स्पूटम का पूछना है कि अदर ड्राई है या प्रोडक्टिव है। अगर प्रोडक्टिव कफ है तो आपने कलर का पूछना है कि फ्रादी वाइट है तो पल्मोनरी एडीमा है, रस्टी है तो लोबार नमोनिया है, येलो है तो पायोजेनिक है, ग्रीनिश है तो सूडोमोनास है, और अगर ब्लड आ रहा है तो पल्मोनरी टीबी या ब्रोंकिएक्टेसिस। उसके बाद आपने ऑर्डर, कंसिस्टेंसी और करैक्टर नोट करना है। अगर ऑर्डर फाउल स्मेलिंग है तो लंग अब्सेस या ब्रोंकिएक्टेसिस हो सकता है। उसके बाद कंसिस्टेंसी, अगर म्यूकोपुरुलेंट है तो ब्रोंकाइटिस, अगर पुरुलेंट है तो ब्रोंकिएक्टेसिस। अर्ली स्टेजेस ऑफ मोस्ट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन में मोस्टली ड्राई कफ होती है। अगर ऑनसेट सडन है तो एक्यूट ब्रोंकाइटिस या फॉरेन बॉडी। अगर इन अटैक्स आ रहा है तो ब्रोंकियल एस्थमा या पल्मोनरी एडीमा। अगर ग्रेजुअल ऑनसेट है तो नमोनिया, पल्मोनरी टीबी, ब्रोंकिएक्टेसिस या लंग अब्सेस। प्रोग्रेशन में अगर रिलीफ इन बिटवीन अटैक्स है तो ब्रोंकियल एस्थमा। अगर स्टैटिक विद एक्यूट एक्सर्बेशन है तो क्रोनिक साइनोसाइटिस, टॉन्सिलाइटिस या ब्रोंकाइटिस, और अगर प्रोग्रेसिव वर्सनिंग है तो पल्मोनरी फाइब्रोसिस और सीसीएफ। दूसरा फार्मूला है फैक। फ्रीक्वेंसी में आपने पूछना है कि हफ्ते में कितने दिन ये अलामात होती हैं और एक हफ्ते में रात को कितनी बार जागना पड़ता है। देन क्लासीफाई करना है कि ये किस कैटेगरी में आ रहा है: इंटरमिटेंट, माइल्ड परसिस्टेंट, मॉडरेट परसिस्टेंट और सवियर परसिस्टेंट। अमाउंट और क्वांटिटी, क्वांटिटी का आपने रफ़ एस्टिमेट लगाना है कि स्कैंटी है, मॉडरेट है या लार्ज है। अगर स्कैंटी है तो ब्रोंकियल एस्थमा या फ्रिंजाइटिस, अगर मॉडरेट है तो रेजोल्यूशन फेज़ ऑफ नमोनिया, और अगर लार्ज है तो ब्रोंकिएक्टेसिस या लंग अब्सेस। उसके बाद आपने करैक्टर का पूछना है। ब्रासी है तो ट्रेकियल कंप्रेशन, बार्किंग है तो ट्रेकियो ब्रोंकाइटिस, हुपिंग कफ है तो पर्टोसिस। तीसरा फार्मूला है टी डबल ए, टी टाइमिंग। अगर वर्स एट नाइट है तो ब्रोंकियल एस्थमा, पल्मोनरी एडीमा, साइनोसाइटिस विद पोस्ट नेजल ड्रिप। अगर नो डायर्नल वेरिएशन है तो मोस्ट ऑफ द अदर काजेस। उसके बाद एग्रावेटिंग एंड रिलीविंग फैक्टर। एग्रावेटिंग फैक्टर डस्ट, फूड, एक्सरसाइज, ड्रग्स लाइक बीटा ब्लॉकर। एंड रिलीविंग फैक्टर्स में अगर ब्रोंकोडायलेटर एंड प्रेडनिसोलोन रिलीव कर रहे हैं तो ब्रोंकियल एस्थमा, अगर डायूरेटिक्स एंड डाइजॉक्सिन रिलीव कर रहा है तो सीसीएफ। एसोसिएशन में 3 चीज़ें लाजमी पूछनी है: फीवर, चेस्ट पेन एंड डिफ़िकल्टी इन ब्रीदिंग। अगर कफ के साथ चेस्ट पेन की हिस्ट्री है तो पूछें कि एक साइड पे है या दोनों साइडों पे, टू रूल आउट प्लूरल एफियन एंड आर नीमोथोरेक्स। अगर कफ के साथ शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ की हिस्ट्री है तो पूछें इफ़ इट वर्स ऑन लाइंग, इट मीन्स देयर इज़ कार्डियक काज, देन डू दी AHA क्लासिफिकेशन। कफ के साथ फीवर की हिस्ट्री पूछें। अगर फेब्राइल है तो मीजल्स, पर्टोसिस, ब्रोंकियोलाइटिस, नमोनिया एंड ट्यूबरक्लोसिस। अगर ए फेब्राइल है तो 4 काजेज़ हो सकती हैं। ड्रग्स में AC इनहिबिटर्स, कार्डियक काज लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेलियर, सिस्टेमिक काज हाजकिन डिजीज़ एंड GBS एंड पल्मोनरी काज एस्थमा और लेरेंजियल पैथोलॉजी।
ऑलवेज़ रिमेंबर, जब भी कफ़ की कंप्लेंट हो आपने रिकरेंट चेस्ट इन्फेक्शन की काजेज़ को लाजमी रोल आउट करना है, जिसमें ट्यूबरकुलोसिस, फॉरेन बॉडी, गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स, सिस्टिक फाइब्रोसिस, इम्यूनोडेफिशिएंसी एंड प्राइमरी सिलरी डिस्किनेसिया का लाजमी पूछना है। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह आप सबको हर इम्तिहान में कामयाब करे।